वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अच्छा, तो मैं आज बनाऊंगी मीठे सेवइयाँ। और इसके लिए हम लेते हैं सेवइयाँ, शक्कर, बादाम और काजू कटे हुए और थोड़ी सी इलायची, दूध। सबसे पहले हम सेवइयाँ को तेल और घी में रोस्ट कर लेंगे। पानी का अच्छा उबाल आने के बाद हम सेवइयों को इसमें डालेंगे और ये हमारा बनकर रेडी हो गया सेवइयाँ। शक्कर मिलाइए, काजू बादाम मिक्स कीजिए, देसी घी डालकर टेस्ट कीजिए। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ डू लाइक शेयर सब्सक्राइब। अब मिलते हैं अगले नेक्स्ट एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।